Assalamualaikum my dear kids. Hope you all are fit and fine. I'm back with my another video. Dear kids, I'm your literacy skills ma'am. Open your literacy skills book and go to the page number 70. बच्चों अपनी लिटरेसी स्किल्स वाली बुक निकालो और पेज नंबर क्या है 70. Today we have to study about the phonic sound of letter U. आज किसका साउंड पढ़ना है? U का साउंड पढ़ना है, ठीक है. Look at the pictures, call out their names. बच्चों यहाँ पे बहुत सारी पिक्चर्स दिए गए हैं. अब हमको क्या करना है? वन बाय वन इनके नाम बोलने हैं. एंड दे स्टार्टेड विद द लेटर U. किससे स्टार्ट होते हैं? द लेटर U से स्टार्ट होते हैं. राइट बच्चों? लुक एट द पिक्चर्स, कॉल आउट देयर नेम्स. बहुत सारी पिक्चर्स देखो, यहाँ पे बहुत सारी पिक्चर्स है ना. अब हमको क्या करना है? एक एक करके इनके नाम निकालने, साउंड्स निकालने, फोनिक साउंड निकालना है, ठीक है. U is for you, you up, you up, you up. बच्चों ये है आप. आप हम किसको बोलते हैं? आप देखो इस पिक्चर की ओर. यहाँ पे ये जो बॉय है ये सीढ़ी पे चढ़ता है. दैट मीन्स ये आप. जब आप स्टेयर्स पे चढ़ते हो उसको हम बोलते हैं आप. जब हम वहां से आते हैं तब हम बोलते हैं डाउन. ये है आप. ये यहाँ से चढ़ता है. चढ़ने को बोलते हैं आप. क्या बोलते हैं बच्चों? आप. You is for you up, you up, you up. इसका साउंड है you, ठीक है. आप हम बोलते हैं चढ़ने को, ऊपर चढ़ने को. दैट्स कॉल्ड आप. नेक्स्ट वन इज, देखो यहाँ पे, अब देखो इस पिक्चर की ओर. ये जो गर्ल है इसके ऊपर अम्ब्रेला है, ठीक है. अब देखो अम्ब्रेला, इसको हम बोलते हैं अम्ब्रेला. अम्ब्रेला हम किसको बोलते हैं? अम्ब्रेला हम बोलते हैं छाते को. जब बारिश का मौसम आता है, जब बारिश पड़ती है, तब हम किस चीज का यूज करते हैं? अम्ब्रेला का यूज करते हैं. ये हमको प्रोटेक्ट करता है, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है. किससे? बारिश से. राइट. यू इज फॉर यू अम्ब्रेला, यू अम्ब्रेला, यू अम्ब्रेला. ठीक है बच्चों. इसके बाद है अंडर. UNDER. यू इज फॉर यू अंडर, यू अंडर, यू अंडर. बच्चों अंडर हम देखो, ये जो रैट है ये किसके अंदर है? अंडर बोलते हैं. ये जो रैट है इसके ऊपर अम्ब्रेला है, ठीक है. ये इसके अंडर है, इसके अंदर बैठा है. इसको हम बोलते हैं अंदर बैठना. जब हम सपोज एक टेबल होता है, टेबल के नीचे हम कुछ रखते हैं तो उसको भी हम बोलते हैं अंडर द टेबल, ठीक है. इसी तरह ये जो रैट है ये किसके अंदर है? अम्ब्रेला के अंदर, ठीक है. यू इज यू एम्पायर, यू एम्पायर, यू एम्पायर. एम्पायर के किसको बोलते हैं? देखो बच्चों ये यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हैं, ठीक है. ये इसके हाथ में बैट है, ये बैट्समैन है, ये बॉलर है और ये एम्पायर है. क्योंकि जब हम क्रिकेट खेलते हैं, क्रिकेट खेलने के वक्त एक तो बैट्समैन की जरूरत होती है, बॉलर की जरूरत होती है और एम्पायर की जरूरत. एम्पायर क्या होता है? ये वॉच करता है मैच को, ये देखता है मैच को. अगर सपोज जो बैट ये देखता है बैट कहाँ से, शॉट कहाँ से जा रहा है, बॉल को कहाँ से, ये जो गेंद है बॉल को हम क्या बोलते हैं? गेंद को. गेंद कहाँ से आ रही है, कहाँ से जा रही है, आउट, यही देता है. अगर कोई आउट होता है, सपोज ये बैट्समैन आउट हो जाएगा, तो ये जो एम्पायर है ये वॉच करता है, ये अच्छे से देखता है, ये वॉच करता है पूरे मैच को, फिर ये आउट देता है, ठीक है. आया बच्चों समझ? यू इज यू अप, यू अप, यू अप. यू इज फॉर यू अम्ब्रेला, यू अम्ब्रेला, यू अम्ब्रेला. यू इज फॉर यू अंडर, यू अंडर, यू अंडर. यू इज फॉर यू एम्पायर, यू एम्पायर, यू एम्पायर. ठीक है बच्चों. आप भी ऐसी प्रैक्टिस करना फोनिक साउंड की. ठीक है बच्चों. टेक केयर. हैव अ नाइस डे. गॉड ब्लेस यू ऑल.